interact with you through our press notes. This was first time that we have issued close to 100 press notes, which has never been done ever. Advisories and all put together, it's total 100. So we have been interacting from behind the scene. So today we thought we'll come and talk to you about this incredible story of the general elections, and we'll also try and answer whatever had happened during these 7 phases, both positive, negative. So let's just go through this incredible journey of the 7 phases. How do we go about it? Is that what has been the magnitude, what has been the effort of all of us together? 4 M's ki humne baat ki thi jab hum shuru kiye the election, muscle, media, misinformation. To un 4 M mein MCC, unme kya hua, kaisa raha, aapko report karenge. और काउंटिंग के बारे में जितनी बातें उसकी प्रिपेयर्डनेस क्या है उसके बारे में भी बात करेंगे. तो फ्रेंड्स, इट्स अ मिरेकल व्हाट हैड हैपेंड. वी विल ट्राई एंड टॉक अबाउट इट मोर, एंड आई एम श्योर ऑल ऑफ यू हैव बीन राइटिंग अबाउट इट, ऑल ऑफ यू हैव विजिटेड द ग्राउंड ऑल्सो, सीन द पोलिंग स्टेशन फॉर योर सेल्फ, एंड हैव बीन पार्ट ऑफ अस, यू वी हैव वॉक टूगेदर वट एवर हैड हैपेंड इन दीज लास्ट 3 मंथ्स. लेट्स सी वट हैड हैपेंड. सो द first major story, we have created a world record of 642 million proud Indian voters. This is a historic moment for all of us, for the nation as a whole. 642 ever anywhere in the world in any of the electoral exercise, that's what is the number of voters. And this is, just to give you some small statistics, this is 1.5 times of the voters of all G7 countries, US, UK, France, Germany, Italy, Japan, Canada, all put together. We are comparing voters, not electors. And it is 2.5 times of the voters of 27 countries in the EU. That has been the incredible power of the voters of India. Let's see what happened next. There are 312 million proud women voters. This is also the highest ever in the world. It is larger than the 2019 elections, both the total and the women voters. So this, we feel, is the moment that we must cherish, we must celebrate, and we want to give them a standing ovation to all our voters. By this, I would ask all of you to join and hand. These are, you are all our voters. So we thank you all. We salute all our voters, all our women voters who have really come and voted in this election, including all of you. You have also voted. I know many of you. I personally know the experiences which you have had on the polling station. Let's see what happened next. 85 plus in PWD voters, we again salute them. We again salute them. It has also not happened ever. Unke ghar aur aapke bhi ghar mein kahin na kahin aas paas mein kisi na kisi buzurg ne vote diya hoga, jiski wajah se wo bhi hamare isme participate kar paye. So these are the incredible stories on the positive note which we want to tell you. Aur jahan women ka prashn aaya, maine puche voters dikhaye the. हमने पूरे चुनाव में ये कोशिश की कि वुमेन डिग्निटी पे कोई भी वर्ड किसी के मुंह से पॉलिटिकल पर्सन के ना निकलने पाए. अगर निकल भी गया तो उसको हम इतनी स्ट्रांग नैरेटिव और इतना स्ट्रांग वर्डेड एडवाइजरी दी है. वी फील दैट इन टाइम्स टू कम द पॉलिटिकल पार्टीज वुड ऑल्सो लर्न, द कैंडिडेट्स वुड ऑल्सो लर्न टू नॉट अटर ए अनडिग्निफाइड वर्ड अगेंस्ट द वुमेन ऑफ आर नेशन. This is what we have attempted to settle by giving advisories, and we hope that this is not only during elections and political parties, but the discourse against women would be generally respected and would be in a different tenor. Friends, home voting mein jin logon ne hamare saath vote diya, ye hamare loktantra ke garnayak hain. Azadi se pehle ka Bharat inhone dekha hai, aur pichle 70 saalon mein inhone देश की एक एक चीज में, तरक्की में और कार्य में भाग लिया है.
इनको भी हम दिल से नमन करते हैं कि इतने दिल से इन्होंने हमारे इलेक्शंस में भाग लिया। और हमारा तजुर्बा ये कहता है कि जब हम इनके, हमने सबके घर में पर्ची बांटी कि आपको 12D भरना है, लेकिन मेजॉरिटी ने हमसे ये कहा कि हम बूथ पर आना चाहते हैं, वी वॉन्ट टू सेलिब्रेट, वी हैव बीन गोइंग टू द बूथ, वी वॉन्ट टू गो टू द बूथ, एंड दैट्स द स्पिरिट। और हम समझते हैं कि इससे इससे आने वाले समय में यूथ भी इससे इससे प्रेरणा लेंगे। सो जस्ट टू क्विकली शो यू हाउ मच ऑफ द वर्क वॉज इन्वॉल्व इन दिस, जस्ट सी, वी हैव टोल्ड यू अबाउट 1.5 करोड़ पोलिंग एंड सिक्योरिटी पर्सनल्स, बट देवर अराउंड 68,000 मॉनिटरिंग टीम्स। वो क्या कर रही थी ये भी मैं आगे बताऊंगा आपको। तो ये साइलेंट स्टोरी है जो बैकग्राउंड में चल रही थी, और 2-3 महीने के नैरेटिव में ये कहीं आती ही नहीं है, खो जाती है। कहां खो जाती है? 135 स्पेशल ट्रेन चल रही थी जो फोर्सेस को इधर से उधर लेके जा रही थी, 4 लाख से ऊपर व्हीकल, 1692 से ऊपर की सॉर्टीज जो पोलिंग पार्टीज को अंदर में जंगल में पहाड़ पे लेके जा रही थी, अनसंग हीरोज ऑफ आर इलेक्शंस, एंड इट्स ए मैटर ऑफ सीरियस रिसर्च एंड स्टडी कि ये लोग 1.5-2 करोड़ लोग जो बिल्कुल पोलिंग कराते हैं, ये अलग अलग डिपार्टमेंट से आते हैं, आपस में मिल जाते हैं और एक दिन पहले मिलते हैं और अचानक से एक जैसा 10-10.5 लाख बूथ पे एक इलेक्शन रिजल्ट, इलेक्शन प्रोसेस को कंप्लीट कर लेते हैं। हम लोग आपस में अगर 5 लोग किसी डिफरेंट ऑफिस से आके मिलके बैठे हैं तो कितनी भी ट्रेनिंग कर लें तो आप समझ सकते हैं कि कितनी देर लगाएंगे एक काम को करने में। और ये पोलिंग स्टेशन पे जाके और किस तरह से जाते हैं ये हम बताएंगे। तो इनके, इनको भी हम सम्मान करना चाहते हैं बहुत अधिक। आपको दिखाता हूं इनकी वीडियो क्या करते हैं ये। कैन वी शो द वीडियो? साउंड of our democracy, from organizing polling materials to strategizing logistics, ECR officials meticulously plan every step, overcoming any challenge to ensure that democracy flourishes. Where roads won't take us, we take to the skies, because not even the sky is a limit in our quest to ensure that every last voter in this country is reached. We go the extra mile with a smile, so you don't have to, ensuring your vote is counted and your voice is heard in our democracy. Rain or shine, scaling mountains or navigating through last mile challenges, it's the bond of camaraderie that fuels our journey. The 15 million strong team works tirelessly to ensure that democracy thrives in every corner of the country. Let us honor the spirit of those who make this mammoth exercise possible. They make the festival of democracy, Chunav ka Parv, possible, and the nation proud, Desh ka Garv. कोई कंट्री का कोना नहीं है, कीचड़ में जाते हैं, पहाड़ पे चढ़ते हैं, पूरा बोझ लेके चढ़ते हैं, महिलाएं बच्चों को गोद में उठा के लेके आती हैं, ये मैं दिखाऊंगा। और जब नेगेटिव नैरेटिव्स बनते हैं, जब इनके ऊपर में आरोप लगते हैं, तो सोच के देखिए कि इनके दिल को कितनी कठिनाई होती होगी। तारीफ तो अलग बात है, लेकिन हम इनकी तारीफ करना चाहते हैं, इनको ग्रेटिट्यूड देना चाहते हैं। नेक्स्ट। और इनके ऊपर में मैंने कुछ लिखा है, वो मैं आपके लिए पढ़ना चाहता हूं। गुलशन की खूबसूरती फूलों से है, माली की बात कौन करता है? गुलशन की खूबसूरती फूलों से है, माली की बात कौन करता है? लोकतंत्र में जीत हार जरूरी है, मगर तुम्हारी बात कौन करता है? अभिनंदन हम करते हैं उन सभी का जिन्होंने भीषण गर्मी में, कहीं तूफान में, कहीं पहाड़ पर या किसी नाव में फर्ज अपना निभाया बगैर डिगमगाए, ताकि राष्ट्र का लोकतंत्र रहे मजबूत और तिरंगा लहराए। आप सबको, हम सबकी तरफ से बहुत बहुत अभिनंदन, ग्रेटिट्यूड्स। नेक्स्ट फ्रेंड्स, नाउ व्हाट हैड हैपेंड विच वी प्रॉमिस्ड ड्यूरिंग द 16th of March, दिस टाइम वी हैवंट हैड मैनी रीपोल्स। दिस इज एन इनक्रेडिबल स्टोरी अगेन ऑफ द
of the meticulous work of the personnel, all those who are involved in the election. As against 540, there were only 39 repolls, and of these 39 also, 25 are only in Arunachal and Manipur because of the far-flung distances. So 39 minus 25, just 14 repolls in rest of the countries, and in which 27 states have had no repolls. It has never happened like this. Next. This is another success story which all of you are aware. Aap sab pictures dekh chuke hain. 58.58% overall turnout, and in Valley 51.5. हमने जो आंखों में चमक है, जो भविष्य को लेके चमक है, जो डेमोक्रेसी में पार्टिसिपेशन को लेके चमक थी, जो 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 क्राउड थी, जो भीड़ थी, उसमें हमने उसको देखा है. एंड व्हाट हैज नॉट गॉन इनटू इट. जब हम चुनाव कराने के लिए गए थे मार्च 12-13 में, तो प्रश्न पूछे जा रहे थे हमसे. हर समय प्रश्नों का जवाब देना पड़ता है कि आप साथ साथ क्यों नहीं करा रहे हैं, वो कब कराएंगे. उस समय जवाब दिया था हमने कि कराएंगे, सही समय पे कराएंगे, जरूर कराएंगे, और अब कराएंगे. अब इस फाउंडेशन पर बिल्ट करेंगे. वी अंडरस्टैंड दैट पीपल आर रेडी टू डेमोक्रेटिकली डिसाइड देयर फ्यूचर, एंड वी सैल्यूट ऑल ऑफ देम. वी चेंज द पॉलिसी फॉर कश्मीरी माइग्रेंट्स सो दैट दे कैन ऑल्सो वोट, एंड देयर वोटिंग वॉज ऑल्सो रिकॉर्ड. वी एबॉलिश्ड फॉर्म एम विच वॉज कंबरसम. वी ऑल्सो एबॉलिश्ड फॉर दोज हु आर स्टेइंग आउटसाइड द स्टेट द प्रोसेस ऑफ गजेटेड ऑफिसर्स अटेस्टेशन एंड अलाउड सेल्फ अटेस्टेशन. जितना इजी कर सकते थे उतना किया, और 26 स्पेशल पोलिंग स्टेशन बना के उनको भी वोट करना सिखाया. सी नेक्स्ट वॉट इज हैपनिंग. दीज आर दी रियल सक्सेस स्टोरीज ऑफ द कंट्री. मणिपुर, हमने 94 स्पेशल पोलिंग स्टेशन बनाए 10 डिस्ट्रिक्ट में, एंड डिस्पाइट द फॉल्ट लाइन्स विच एग्जिस्ट इन दैट स्टेट, हमारे साथ आके 71.96% इनर मणिपुर एंड 51.72 आउटर मणिपुर में इन पोलिंग स्टेशन में वोटिंग हुई. पीपल आर ईगर एंड नो मेजर इंसिडेंट ऑफ वायलेंस. दिस इज वॉट इज द सक्सेस स्टोरी ऑफ द इलेक्शन प्रोसेस विच इज हैपेंड. लेट्स सी द इंक्लूसिविटी पार्ट. चूंकि अक्सर शहरों की चमक धमक में ध्यान में नहीं आता, पर्सन्स विद पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स एसटीज पार्टिसिपेटेड इन लार्ज नंबर. वी सॉ दी फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी रियली हैपनिंग इन दोज प्लेसेस. द शैंपेन्स व्हाट वोटेड फॉर द फर्स्ट टाइम. हमने पिक्चर्स दी हैं सबके लिए. हमारी वेबसाइट पे बहुत हाई रिजोल्यूशन फोटोज हैं, कभी कभी उनको देखिए, इस्तेमाल करिए, यू वुड रियली लव इट. कुछ विलेजेस और हेलमेट्स एलडब्ल्यू एरियाज में ऐसे थे जहां पहली बार वोटिंग हुई. इफ आई कैन नेम देम, 126 विलेजेस एंड 199 हेमलेट्स विद 100 पोलिंग स्टेशंस इन सरगुजा विद पहाड़ी कोरवाज एज द पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप वोटेड ओवरवेलमिंगली मोर देन 88%. दिस इज द सक्सेस स्टोरी ऑफ द इंडियन इलेक्शंस. एवरी कॉर्नर, एवरी प्लेस, एवरी irrespective of the strata, everybody participated, voted. This is what it is. Senior citizens, PWGs, transgenders, everyone. Friends, I will also very quickly show you how much of the effort we made this time, and also want to thank all of those who worked with us pro bono. Large number of agencies worked with us pro bono. We didn't spend money on them, and they were so forthcoming in this. आगे बढ़ के हमसे कह के हिस्सा ले रहे थे. देखिए एक झलक देखिए. कोई भी मेजर ब्रांड और कोई भी स्टार्टअप ऐसा नहीं बचा जिसने हमसे आके ना पूछा हो, खुद से ना सपोर्ट किया हो. हमें थोड़ा सा उनको एक रेस्पेक्ट देनी थी बस, जो हमने मीटिंग करके दी. एंड एवरीवन पार्टिसिपेटेड. आईपीएल मैचेस, भारत रत्न मिस्टर सचिन तेंदुलकर, 16,000 पेट्रोल पंप्स ऑफ द कंट्री, एयरलाइंस, इंडियन पोस्ट, इंडियन रेलवेज. आपने सबने देखा होगा, किसी भी पेट्रोल पंप पे जाइए, अभी भी सब पे आपको भरा मिले, ऑल फ्री ऑफ कॉस्ट, ऑल प्रो बोनो. एंड वी थैंक ऑल ऑफ देम. ऑल दीज आर जस्ट द पिक्चर्स ऑफ दोस काइंड ऑफ थिंग्स. द एंटायर ट्रेन बींग पोस्टेड, द सेलिब्रिटीज, हु इज नॉट द सेलिब्रिटी हु हैज नॉट वर्क विद अस दिस टाइम प्रो बोनो. वी थैंक ऑल ऑफ देम.
And this shows the layering of the democracy, this shows the strength of the democracy that people want to participate. ये नेगेटिव माहौल उन्हें खराब करते हैं, उसके बारे में भी बात करेंगे. नेक्स्ट, दिस टाइम लार्जेस्ट इंटरनेशनल इलेक्टर्स विजिटर्स प्रोग्राम हैपेंड, 23 कंट्री 75 इंटरनेशनल इलेक्टर विजिटर्स. और हमने कहा कि आप 6 स्टेट्स में जाइए और जाके बूथ्स पे जाइए, देखिए. एंड हमने शेयर किया है उनके एक्सपीरियंसेस, हमारे प्रेस नोट में है, आप देखिए कितनी कितनी उनको सीखने की, कितनी उनको हमारी चीजों से शेयर करने की, पर हमारे प्रोसेस को देख के देवर अमेज्ड. कभी देखा नहीं है इस तरीके से, इतनी क्राउड, इतनी एक साथ एक लाइन में, हर वर्ग, हर तरीके के लोग खड़े हुए हैं कंधे से कंधा मिला के, देखा नहीं था. दे वर एक्सट्रीमली हैप्पी. नाउ दिस इज द टाइम टू शो यू व्हाट वी डिड इन द 4 M's. लेट अस सी द फर्स्ट मसल. फ्रेंड्स, दिस इज वन ऑफ द जनरल इलेक्शंस वेयर वी हैवंट सीन वायलेंस. आपको याद होगा किस तरीके की वायलेंस हम देखते थे J&K, LWE एरियाज ऑफ झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, महाराष्ट्र, मणिपुर, त्रिपुरा, वेस्ट बंगाल. ये इट्स नॉट ए इजी जॉब टू डू इट. इट रिक्वायर्स 2 years ऑफ ए स्ट्रांग प्रिपरेशन. एंड आज आपके सामने में रिपोर्ट करने का ये भी पर्पज था कि इन सब ये सारा का सारा एफर्ट कहीं खो ना जाए. आपको एक बार दिखाएं तो कि क्या हुआ है. एब्सोल्युटली दिस टाइम अगर आप राइट साइड में देखते तो सारे TV भरे हुए होते थे कि वायलेंस वायलेंस वायलेंस. एक छोटी सी वायलेंस होती थी, पूरे दिन ट्रिकर चलता था. कोई ट्रिकर नहीं चला इस बार. एंड द एनवायरमेंट एट द पोलिंग स्टेशन वॉज रियली फेस्टिव डिस्पाइट द हीट, विच ऑल्सो वी विल टॉक अबाउट. नेक्स्ट, फिर कर्विंग मनी पावर. ये अनादर एग्जाम्पल ऑफ ए कंसर्टेड वर्क, सिंसियरिटी. आपको याद होगा किस तरीके से पैसे का डिस्ट्रीब्यूशन, फ्रीबीज का डिस्ट्रीब्यूशन आप लोग देखा करते थे. मेरे ख्याल से जरूर याद होगा, लिकर, साड़ी, धोती, क्या क्या नहीं बटता था. कहीं से मुझे बताइए इस तरीके की बटने की कोई मेजर घटनाएं आपको दिमाग में आई हो. सदर्न स्टेट्स में किस तरीके से पैसा बटता था, एक एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में बाई इलेक्शन में क्या क्या फिगर्स कोट होती थी, 10,000 crores. एंड वी वॉन्ट टू थैंक एवरीबडी. दिस इज ऑल बिकॉज अगेन ऑफ 2-2.5 years कॉन्स्टेंट वर्क. एंड ये अकेला नहीं है, इससे पहले भी मैं आपको बता चुका हूं, इससे पहले जो 11-12 इलेक्शंस हुए हैं स्टेट असेंबलीज के, उनको सबको मिलाइए तो वहां भी 3,500 crore कर चुके. क्यों? सिंसियरिटी एंड द स्टेट मैसेज दैट हमें ये नहीं होने देना है, मसल नहीं होने देनी है, मनी पावर नहीं होने देना. ये सब चीजें छुप जा रही हैं, किसी दूसरे फेक नैरेटिव में ये सब चीजें छुप जा रही हैं. कंट्री मस्ट